बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, 18 को जो है हम लोगों का तेलुगु का एग्जाम्स है। आज जो है हिंदी उर्दू का एग्जाम्स हो गया, तो 18 को तेलुगु एग्जाम्स है। ये एग्जाम्स में हम लोगों को किस तरह से पढ़ना है, फर्स्ट बीट कैसे रहता है, सेकंड बीट हम लोग को यहाँ कैसे अच्छी तरह से आराम से देखे कर लो आप लोग। सेकंड बीट जो है यानी कि क्वेश्चन नंबर 6 हम लोग को पोयम्स जो रहते, ये पोयम्स हम लोग को पहला लेसन से चंदूलारा का लेसन से आप लोगों को पहला पोयम है एंडर नगीती वाला पोयम, रीडर पेज नंबर 4 पे जो रहता विद भावम के साथ आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो। या और एक पोयम है उसी लेसन में से पेज नंबर 4 में जलजांत सीता पोयम है, विद भावम के साथ प्रैक्टिस करिए। इंशाल्लाह ये अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो, 100% इसमें से एग्जाम में 18 के दिन आप लोगों को दिखाई देगा। तो ये पोयम भावम के साथ अगर प्रैक्टिस कर लिए तो आराम से आप लिख सकते। अगर आप जंबल में भी दिया तो लिख ले सकते। आप जंबल में अगर दे दिया तो इसका हिंट्स है ए रा दा दा। अगर सेकंड वाला पोयम दे दिया तो जा कु शी कु, इसी तरह से आप लोग ये पहचान लो। तो इसी तरह से और जो है फिफ्थ लेसन में से हम लोग पेज नंबर 45 में जो है पोयम से है नोचिना तल्लीदंड्री की एक पोयम है, इंपॉर्टेंट पोयम। और एक पोयम है थर्ड वाला पोयम सिरिगला वानी पोयम, और एक फिफ्थ वाला पोयम है 46 पेज में जो रहता है अल्पुडेपुड पोयम। ये तीन पोयमों में से ऑप्शन में देते हैं, ये हम लोग को 6 बीट है। अब शॉर्ट आंसर में देखा गया तो क्वेश्चन नंबर 12, 13, 14, 15 इसमें से आप लोग शॉर्ट आंसर ये पहले लेसन से है चंदूलारा लेसन से इस तरह से మిత్రులతో కలిసి భోజనం చేసేటప్పుడు ఏ విధంగా చేస్తారు, या और एक सेकंड लेसन से పొడుపు కథలు शास्त्रम या विप्पे कथలు, ये आप लोगों को रीडर पेज नंबर 14, 15 में जो है दिखाई देते। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी तरह से थर्ड लेसन में से कष्टपडడం फलितम सार्थकम, ये रीडर पेज नंबर 24, 25 में से आप लोग इसी अच्छी तरह से फर्स्ट पोयम सेकंड पोयम का भाव के साथ प्रैक्टिस करिए। और फोर्थ लेसन में देखा जाए तो हम लोग को चित्ता सिद्धिతో పని చేయడం అంటే ఏమిటి, కాన్ఫిడెంట్లీ వర్క్ करना किसी कहते हैं, ये भागीरथी वर्मा का लेसन है। और फिफ्थ लेसन तल्लीदंड्रुलों को ఎలాంటి కొడుకు ఉండాలనో, ये जो है ज्यादा रिपीटेड आ रहा है, देखिए इस पे ज्यादा फोकस करिए। और फिफ्थ लेसन में से और एक क्वेश्चन है कभी पिचनारी नी తేనెటీగలతో ఎందుకు పోల్చాడు। और सेवंथ लेसन में से इस तरह से వీధులు శుభ్రపరిచే కార్మికుల సేవల గురించి రాయండి। एट्थ वाला लेसन से పెంబర్తి వారు ఉపయోగించే లోహాలను గురించి రాయండి। इसी तरह से ये जो है शॉर्ट आंसर है। अब कंटिन्यू में देखा जाए तो लॉन्ग आंसर ये 8 मार्क्स में जो दिखाई देंगे क्वेश्चन नंबर 16 और क्वेश्चन नंबर 17 में दिखाई देंगे आप लोगों को। పొడుపు కథల ద్వారా జ్ఞానం ఎలా వస్తుంది, కొన్ని పొడుపు కథలు రాయండి, ये सेकंड लेसन से ज्यादा आने के चांसेस है। और भाग्यरेड्डी वर्मा दलितुలకు చేసిన సేవల గురించి రాయండి। आज फर्स्ट लैंग्वेज तेलुगु में जो है भाग्यरेड्डी वर्मा का एक क्वेश्चन जो पूछा था, इसी तरह से हम लोग सेकंड लैंग्वेज भी भाग्यरेड्डी वर्मा का लेसन है, तो ये ज्यादा फोकस करिए। इंशाल्लाह ये गन शॉट क्वेश्चनों में कह सकते हैं हम लोग। और इसी तरह से ये पिछले 3 साल से बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यू आ रहा क्वेश्चन, ये इंशाल्लाह ये भी कल दिखाई देंगे आप लोगों को। శతక పద్యాలు నీతి పరిమళాలు పాఠం ద్వారా తెలుసుకున్న మంచి విషయాలు రాయండి। ये क्वेश्चन कैसा पहचानते हैं आप लोग, శతక పద్యాలు या नीति परिमళాలు इस तरह दिखाई देते हम लोग समझ लेना कि ये मानवुड का आंसर है। और फोर्थ क्वेश्चन जो है వీధులు శుభ్రం చేసే వారి కార్మికుల సేవ గొప్పతనం, ये 7th लेसन था, ये भी एक गन शॉट क्वेश्चन में दिखाएंगे आप लोगों को। పెంబర్తి గ్రామ కళాకారుల గొప్పతనం గురించి రాయండి, ये भी एक गन शॉट क्वेश्चन में अच्छी तरह से आप लोग प्रैक्टिस करिए। चलिए पार्ट बी में और एक बीट जो है हम लोग को लास्ट वाला बीट क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 20, इन तीनों में जो है आप लोगों को लेटर, इनविटेशन कार्ड, इंटरव्यू क्वेश्चन। लेटर अच्छी तरह से प्रैक्टिस करिए, इनफॉर्मल लेटर ज्यादा आने के चांसेस है सेकंड लैंग्वेज वालों को। और एक इन्विटेशन कार्ड जो है ये भी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करिए। और प्रश्नावली, ये इंटरव्यू क्वेश्चन, इन तीनों में से जो है इंशाल्लाह एक आने के चांसेस ज्यादा सा है। और अगर इसमें लेटर किस तरह से पढ़ना है, इन्विटेशन कार्ड किस तरह से पढ़ना है, ये हम लोग को पीडीएफ है, वो पीडीएफ में आप डाउनलोड करके देख ले सकते हैं इसमें से। बहुत बहुत शुक्रिया।